اسلام علیکم، پروگرام اپنا اپنا گریبان میں متیع اللہ جان. جمہوریت آ چکی ہے اور دہشت گردوں کے خلاف آپریشن ضرب عضب بھی کامیاب ہو رہا ہے. ہماری عدلیہ بھی اپنے فیصلوں میں آزاد ہے، مگر بدقسمتی سے ابھی بھی ہمارے ملک میں فوجی عدالتوں کی ضرورت کو محسوس کیا جا رہا ہے. 2 سال پہلے جب پشاور میں آرمی پبلک اسکول پر حملہ ہوا، ایک سانحہ تھا، 150 کے قریب بچے جو ہیں وہ شہید ہوئے دہشت گردوں کے ہاتھوں. اس کے فوراً بعد فوجی عدالتوں کا قیام ہوا. اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے ایک کل جماعتی کانفرنس، جو آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی، جہاں پہ یہ اتفاق ہوا کہ فوجی عدالتیں بنائی جائیں گی. اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ ہماری جو آئین اور قانون کے مطابق جو سویلین عدالتیں ہیں، جس میں وکیل اور ججز حضرات فیصلے دیتے ہیں، وہ یا تو دہشت گردوں کے خلاف فوری سماعت نہیں کر پاتے، اور یا اگر کرتے ہیں تو انہیں سزائیں نہیں سنا پاتے، یا پھر اگر سزائیں دیتے بھی ہیں تو ان سزاؤں پہ، خاص کر سزائے موت پہ، عمل درآمد نہیں ہوتا. تو اس لیے فوجی عدالتوں کا قیام ہوا، اور اس وقت بھی پارلیمنٹ کو اور عوام کو یہ بتایا گیا کہ یہ محض 2 سال کے لیے ہے، اور اس کے لیے آئین میں 2/3 اکثریت سے 21ویں ترمیم کر دی گئی، اور 2 سال کی مدت آئین میں مقرر کی گئی. وہ 2 سال بھی گزر گئے، مگر ہماری عدالتیں شاید ابھی بھی اس قابل نہیں ہوئی کہ وہ دہشت گردوں کو سزائیں سنا سکیں، ان کے خلاف کارروائی کر سکیں. اور اسی لیے کل ہی وزیراعظم کی سربراہی میں ایک اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں آرمی چیف اور جو اہم وفاقی وزراء تھے، انہوں نے اس بات پہ اتفاق کیا کہ فوجی عدالتیں وقت کی ضرورت ہیں، اور اس حوالے سے تمام سیاسی جماعتوں کو اعتماد میں لیا جائے گا. اور اس کے فالو اپ کے طور پہ آج قومی اسمبلی کے سپیکر ایاز صادق کی سربراہی میں پارلیمانی جماعتوں کا ایک اجلاس ہوا، مگر اس اجلاس کے اندر اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے کچھ تحفظات کا اظہار کیا گیا، کچھ سوالات اٹھائے گئے کہ 2 سال کے دوران حکومت نے آخر ایسا کیا کیا کہ وہ جو معمول کی آئین اور قانون کے مطابق جو عدالتیں تھیں ان کی کارکردگی کو بہتر بنایا جا سکتا. اور ان سوالوں کے جواب ملنے تک اپوزیشن جماعتوں نے فی الوقت جو ہے فوجی عدالتوں کی حمایت سے انکار کیا ہے. مگر آج کے دن کور کمانڈرز کا بھی ایک اجلاس ہوا، جس کی سربراہی آرمی چیف جنرل قمر باجوہ نے کی، اور کور کمانڈر کے اجلاس کے بعد یہ جو بیان جاری ہوا ہے، اس میں کہا گیا ہے کہ کور کمانڈرز اجلاس میں فوجی عدالتوں کی کارکردگی کو اپریشیٹ کیا گیا ہے، اسے سراہا گیا ہے، اور جو 2 سال کے دوران انہوں نے دکھائی، اور ان فوجی عدالتوں کی وجہ سے دہشت گردی کے واقعات میں کمی واقع ہوئی ہے. اب یہ 2 متضاد رائے سامنے آ رہی ہیں. ایک طرف تو یہ کہا جا رہا ہے کہ فوجی عدالتوں کی وجہ سے دہشت گردی کے میں کمی واقع ہوئی ہے، اور دوسری طرف جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں. جو پارلیمانی جماعتوں کا، پارلیمانی لیڈروں کا جو اجلاس ہوا، اس کے بعد کچھ لیڈروں نے اپنی رائے کا اظہار فوجی عدالتوں سے متعلق کچھ ان الفاظ میں کیا. پروٹیکشن، اس میں آپ کو کچھ کرنا تھا، کورٹوں کے سسٹم میں اس کے بارے میں کیا ہوا، نیشنل الیکشن پلان میں کیا بارے میں کیا ہوا، ضرب عضب میں کیا پوزیشن ہے. اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ بھی کچھ سوالات اٹھا رہے تھے کہ حکومت نے جو کام کرنا تھا 2 سال کے دوران، اس کے بارے میں پہلے حکومت بتائے. پھر اس کے بعد تحریک انصاف کے جو نمائندہ ہیں رانوا شاہ محمود قریشی، انہوں نے بھی فوجی عدالتوں کے میں توسیع کے حوالے سے اپنی پارٹی کی پالیسی کچھ اس طرح بیان کی. میں قوم کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ان 2 سالوں میں حکومت نے کچھ نہیں کیا. جو انہوں نے ریفارمز اور اصلاحات لانی تھی، ایک اصلاح بھی یہ حکومت کرنے میں ناکام رہی ہے. اپوزیشن نے حکومت کو واضح کیا کہ نیشنل ایکشن پلان، جس میں اپوزیشن نے تعاون کیا، اور 21ویں ترمیم میں بھی آپ نے نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن پر بھی اپوزیشن کا یہ نقطہ نظر ہے کہ آپ کو
वो कामयाबी नहीं हुई और आप बहुत से हिस्सों पर अभी भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर सके। सवाल वही कि दो साल में आखिर ऐसा किया क्या कि जिसके बाद फिर फौजी अदालतों की ज़रूरत ही न पड़ती। सिराजुल हक अमीर जमात इस्लामी ने भी फौजी अदालतों के क़याम में तोसी के हवाले से कुछ ये कहा। ये जो अदालतें मजीद एक्सटेंशन ये चाहते हैं, हुकूमत ने कल जिस तरह स्टेटमेंट जारी किया है, अपोजिशन इसके हक़ में नहीं है और मैं समझता हूँ कि ये तो सिविल अदालतों पर एक लिहाज से अदम एतमाद का इजहार होगा और ये कोई तरियाक नहीं है। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि अगर यही तरियाक है तो क्या अब सिविल अदालतों को आप ताला लगाएंगे? ये एक इदारा है, मुस्तकिल इदारा है, आईनी इदारा है। एक वक्ती ज़रूरत की बुनियाद पर अगर फौजी अदालतें कायम भी हो गई लेकिन ख़ुद उनके लिए बेहतर नहीं है कि ये अदालतें हमेशा के लिए रहें। आपने सुना अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक को। हुक्मरान जमात के सेनेटर निहाल हाशमी ने हुकूमत की पोजीशन कुछ इस तरह वाज़े की। जिन वजूहात की बुनियाद पे ये फौजी अदालतें बनाई गई थी, अगर उसके मकासद पूरे हो गए तो ज़रूरत नहीं है, मगर अगर उसके मकासद पूरे नहीं हुए और जड़ से ये दहशतगर्दी का खात्मा नहीं हुआ है तो होना चाहिए, एक टाइम फ्रेम के साथ होना चाहिए। मकासद पूरे हुए या नहीं, इसके भी कुछ आदाद व शुमार हमारे पास मौजूद हैं। जो ISPR की तरफ से बयान जारी किया गया उसके मुताबिक फौजी अदालतों ने दो साल की मुद्दत में 274 मुकदमात की समाअत की और इस समाअत में 161 मुकदमात में मुजरमों को सजाए मौत सुनाई गई और 113 मुकदमात में मुजरमों को कैद की सजा सुनाई गई। 161 मुजरमों की सजाए मौत के फैसलों में 12 मुजरमों को अभी तक फांसी दी गई है, महज 12 मुजरम जो हैं उन्हें फांसी दे दी गई है। मुकदमात की समाअत के दौरान ISPR के मुताबिक इंसाफ के तकाजे पूरे किए गए और इन अदालतों की जानब से सुनाए जाने वाले फैसलों से दहशतगर्दी के वाकयात में कमी करने में मदद मिली है। ये ISPR का बयान था। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे कि आखिर दो साल बाद भी क्या पाकिस्तान को, जब एक मुकम्मल जमहूरियत यहाँ पे नाफिज है और आज़ाद अदलिया है और दहशतगर्दी में भी कमी हुई है, तो क्या पाकिस्तान को अब भी फौजी अदालतों की ज़रूरत है? इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमने इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में कुछ माहरीन को और कुछ सियासी नुमाइंदों को दावत दी है। तारफ कराते चलें, हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम, जो कि फौजी कवानीन के माहिर हैं और मिलिट्री कोर्ट्स में भी पेश होते रहे हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर अफसल खान धानला, जो कि हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है, रुकन कौमी असम्बली हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं वजारत दाखिला के। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं सैयद ज़ुल्करनैन शाह, जो कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और गिलगित बल्तिस्तान के तहरीक इंसाफ के इंचार्ज हैं। हमारी कोशिश है कि हम टेलीफोन पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो तर्जुमान हैं फरतुल्ला बाबर, सेनेटर फरतुल्ला बाबर, वो भी हमें टेलीफोन पे ज्वाइन करेंगे। तो मैं गुफ्तगू का आगाज़ तो कर्नल साहब आपसे ही करना चाहूँगा। जो मुख्तसर कारकर्दगी या जो रिपोर्ट ISPR की आई है उसके मुताबिक 161 मुजरमों की सजाए मौत उनको दी गई इन दो सालों में फौजी अदालतों की तरफ से और सिर्फ 12 मुजरमों को फांसी दी गई है। तो जब कोरकमंद कॉन्फ्रेंस के बाद ये बयान दिया जाता है कि फौजी अदालतों की वजह से दहशतगर्दी में कमी आई है, तो आप इस बयान से किस हद तक इत्तफाक करते हैं? नहीं, ओवरऑल अगर देखा जाए तो मुल्क में हालात बेहतर हुए हैं, इसलिए हम समझते हैं कि इन बेहतर हालात के बाद फौजी अदालतों की दोबारा कोई ज़रूरत नहीं है। इसको हम इस नज़र से भी देखते हैं कि ये फ़ौज के साथ एक ज़्यादती है बल्कि एक संगीन मजाक है। इस वक्त आप देखें बॉर्डर्स पर क्या हालात है, कितनी वायलेशन इंडिया की तरफ से हो रही है। मेरा आपसे सवाल ये नहीं है, मैं बड़ा सादा सा आपसे सवाल किया है, आप इत्तफाक करते हैं कि इन फौजी अदालतों की वजह से दहशतगर्दी में कमी आई है, सिर्फ 12 फांसियों पर अमल दरामद हुआ है? दुरुस्त है नहीं, लेकिन अब जब वो खुद कह रहे हैं कि हालात बेहतर हुए हैं, आप क्या कह रहे हैं? मैं तो अपने ही राय दे रहा हूं, मैं उनकी राय पे, मैं उनसे, अगर वो ये कह रहे हैं कि जनाब उससे हालात बेहतर हुए हैं
और दहशत गर्दी की वारदातें कम हुई और वैसे भी देखा जाए, नहीं अपनी राय भी मैं दे रहा हूँ, चले इस वक्त इन 12 फांसियों से दहशत गर्दी के वाकयात में कमी हुई है। और इसमें तो कोई शक की बात नहीं है कि मुल्क के अंदर इस वक्त दहशत गर्दी की वो लहर जो थी वो अपना दम तोड़ चुकी है फौजी अदालतों की वजह से। उसकी कई वजूहत हो सकती हैं, अच्छा उसकी कई वजूहत हो सकती हैं, लेकिन जो भी उसकी वजूहत हैं जब वो दहशत गर्दी कम हो चुकी है तो उसके बाद दोबारा अदालतें बनाने को हम समझते हैं कि इसकी कोई जरूरत नहीं। दो तो साल का इसके खिलाफ थे और अब भी खिलाफ हैं और आइंदा भी खिलाफ रहेंगे क्योंकि हम समझते हैं कि आईन के अंदर सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रहे, क्योंकि आईन के अंदर एक सिस्टम दिया गया है, क्योंकि इससे मैं समझता हूँ कि टारगेट किलिंग के वाकया ज्यादा हुए, आप उसकी लिस्ट उठाकर देखें। और हम इसके अलावा एक और समझते हैं कि ये कानूनी सिरे से ही गलत था, क्योंकि आप ये कैसे बना सकते हैं कि जनाब एक पहली बात है दहशत गर्द होता है उसको कोई मजहब भी नहीं होता, लेकिन आपने इस ये कानून एक ऐसा बनाया जिसमें आपने कहा कि अगर कोई कराची का दहशत गर्द है उस पर तो मिल्टी कोर्ट में कदमा नहीं चलाया जाएगा चाहे उसने ऐसी कत्ल की हो, लेकिन अगर वो दहशत गर्द के साथ एक लेबल लगा हुआ है कि मजहबी दहशत गर्द है तो आप उसको कोर्ट में चलाएंगे। ये दुनिया में कहीं भी इस तरह का कानून नहीं होता। कर्नल साहब आप फिर कानून पे आ गए ना, मुझे आप ये नहीं, मैं तो कानून के बारे में अपनी ओपिनियन दूंगा। इस आईनी तरमीम को पार्लियामेंट ने मंजूर किया, बिल्कुल ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको जायज करार दिया, बिल्कुल आईनी करार दिया। अब अगर दो साल मजीद तो सी मांगी जा रही है तो आपको क्यों इतराज नहीं? देखे ना, वो तो हमारे मुल्क में तो सूद को भी उन्होंने जायज करार दिया हुआ है, तो उसका ये मतलब नहीं कि हम उसको भी तस्लीम कर लें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की ये राय जायज तो अभी नहीं करार दिया, लेकिन नाजायज भी नहीं, नाजायज भी नहीं दिया। और उन्होंने उसके बाद अगर उन्होंने नाजायज भी नहीं दिया और उसके बाद उन्होंने शराब की पाबंदी थी वो भी खत्म कर दी, तो उसके बाद उसका जरूरी नहीं है कि हम कहें कि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आर्डर आया तो हम इसको भी मानते हैं। नहीं तो सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को आप वकील होते हुए नहीं मानते? हमने चैलेंज कर दिया उसको, हमने उसको चैलेंज किया, ये हमारा हक है ना आईनी। क्या चैलेंज किया? दो साल तो गुजर गए, खत्म हो गया, वो तो इन्फेक्शस हो गई आपकी पिटीशन। कोई बात नहीं, जब दोबारा करेंगे तो दोबारा हम दायर करेंगे कि उसको चैलेंज करेंगे, क्योंकि आईन के अंदर इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। आईन के अंदर फौज की एक जिम्मेदारी दी गई है और मैं समझता हूँ फौज उस जिम्मेदारी को ऐसे तरीके से निभा रही है। सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने फैसले में कहा था कि ये वन टाइम मैयर है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, बाकायदगी से लिखा वन टाइम। इसका मतलब यह कि दोबारा जरूरी नहीं सुप्रीम कोर्ट मंजूर कर ले। और दूसरा, इसके अंदर वो जो क्लास लिखी गई जिसको सनसेट क्लास कहते हैं कि ऑटोमेटिकली दो साल बाद डाई डाउन हो जाएंगी, और जब वो हो गया और उसके बाद इस पर बड़ा इत्मीनान का इजहार किया गया कि इस हालात बेहतर हो गए और अभी इसकी जरूरत नहीं है, वजीर दाखिला साहब ने भी यही बयान दिया, ठीक है, उसके बाद आर्मी की तरफ से भी है या एसपीआर की तरफ से, इसलिए हम समझते हैं कि इसकी कोई जरूरत नहीं है। ये खामोखा फौज को हर काम में मुलवस करने वाली बात है। कल कानून साजी भी फिर फौज के हवाले कर दें, उनको करने दे, बनाए वो सारे सिस्टम वगैरह। डॉक्टर अफसल खान धानला साहब, आप तो मुस्लिम लीग नून हुक्मरान जमात के रुकन कौमी असम्बली हैं, आइन में तरमीम आपने की, ठीक है, और फौजी अदालतें बनाई, आज दो साल बाद आप अपने अवाम को क्या बताएंगे कि दो साल में आपने जो करना था क्या वो किया, जो कि अपोजिशन भी पूछ रही है आपसे, क्या अब भी अगर आपको फौजी अदालतों की ज़रूरत है तो फिर हुकूमत भी फौज के हवाले कर दें आप लोग? शुक्रिया जनाब, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून का फैसला नहीं था फौजी अदालतों वाला, पूरी पार्लियामेंट का था और तमाम जमातों ने उस पर इत्तफाक़ किया था कि इन मखसूस हालात में हमें फौजी अदालतों की ज़रूरत है, जिस पे फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी मोहर सब्त की। तो ये पूरी जमातों का फैसला था और पूरी कौम का फैसला उसको कहना चाहिए कि उस वक्त हमें ज़रूरत थी तो उन मखसूस हालात में, और उसमें जिस तरह उसमें हालात को बेहतर बनाने का, उसमें बेहतर देखे ना जी, बहुत हालात बेहतर बने भी हैं, हुकूमत ने करने थे, बहुत हालात बेहतर बने हैं अदालतों में, क्या आपने बेहतरी लाई है बताइए ना जी। उसमें मल्टी फैक्टोरियल थे, उस वक्त अगर हमारा जो मुरवजा जो इंसाफ का निज़ाम था वो उसको नहीं डिलीवर कर पा रहा था तो फौजी हक जरूरत पड़ी, अब भी आप मानते हैं? ये अब फिर बैठेगी पार्लियामेंट, उसमें सारी जिस तरह है कि पार्टियां फिर बैठेंगी, उसमें बहस होगी, देखेंगे कि क्या इस वक्त अब ज़रूरत है कि इनको हम लेके आगे भी चले। जाती राय क्या है? और मेरी जाती राय में तो अगर चलने चाहिए तो उसमें कोई कबाहत नहीं है। उसमें आप देखें अगर 12 फांसियां हुई हैं तो 161 बंदे को उन्होंने सजाए मौत सुनाई है, जो कि अगर हमारे मुरवजा निज़ाम में होती तो पता नहीं कितने साल लग जाते। मुरवजा निज़ाम में तो 8,000 सजाए मौत के कैदी इंतजार कर रहे थे पिछले 10 साल से कि उनको सजाए मौत में अमल नहीं हो रहा, तो फर्क क्या हुआ? उसमें 12 और उसमें शामिल हो गए, हो गए, बाकी यह है कि इतने स्पीडी फैसले तो हुए नहीं उनके, सालों तो फैसले में लग जाए। क्या अदालती निज़ाम बेहतर हुआ इन दो सालों में? देखिए जी, अदालती निज़ाम तो
अदालत ने ही बेहतर करना, एक कानून है उसमें यह है कि हमें सभी हुकूमत तो जो कानूनी तरामीम कर सकती है तो वो इसका मतलब है अगर अदालती निज़ाम बेहतर नहीं हुआ तो ये अदालत की नाकामी है। नहीं, उसमें आप बिल्कुल उसको आप कह सकते हैं। अच्छा, और ये फौजी अदालतें अगर बनी है तो हमारे अदालती निज़ाम की नाकामी, उसमें अदालती निज़ाम की आप नाकामी कहें या इनएफिशिएंसी कहें, कोई था तो अगर थी तो फौजी अदालतें बनी है, और अगर फौजी अदालतें बनी है तो हमारे अदालती निज़ाम ने भी कहा है कि ठीक बनी है, ठीक है, तो इसका मकसद है कि वो कोई गलत फैसला नहीं हुआ। और अब आगे जो फैसला होगा तो उसमें एक तो यह है कि पार्लियामेंट बैठेगी, अच्छा, तमाम जमातें उस पर गौर खोज करेंगी, फिर अगर उसको एक्सटेंशन देनी है तो देंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट नहीं, भी नहीं, है, तो नहीं, क्या फर्क नहीं होगी तो नहीं देंगे। कॉम का विजन उसमें तो देखे ना जी, उनका एक अपना नुक्ता नजर है, पार्लियामेंट का अपना नुक्ता नजर होगा, उसमें फिर देखा जाएगा क्या होता है। ठीक है, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद फिर फौजी अदालतों, वेलकम बैक, अपना अपना गरेबान में हम बात कर रहे हैं। फौजी अदालतों का जो मुद्दत थी 2 साल की वो ख़त्म हो चुकी है, आइन में तरमीम के ज़रिए 2 साल की मुद्दत रखी गई थी, और इन फौजी अदालतों के क़याम के हवाले से अब ज़रूरत है कि इसमें मज़ीद तोसी की जाए, ये मौक़िफ़ है और हुकूमत इससे इत्तफाक करती है, मगर इसके लिए 2/3 अक्सरियत पार्लियामेंट में चाहिए एक और आइनी तरमीम के लिए, और उसी हवाले से हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद ज़ुल्करनैन शाह, रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के। शाह साहब, आपने सुना शाह महमूद कुरैशी को, तहरीक इंसाफ के आपके रहनुमा, उन्होंने ये कहा कि हुकूमत ने बिल्कुल कोई ऐसी असलाहत नहीं की कि जो उनको करनी चाहिए थी इन 2 साल के दौरान। तो अगर हुकूमत ने नहीं की तो क्या ऐसे हालात में अब तहरीक इंसाफ मजबूरन फौजी अदालतों की तोसी में सपोर्ट करेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मतुल्ला जान साहब, आप ज़रा थोड़ा पीछे जाएं आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े पर, उससे लेके आज तक जो हुकूमत नेक्टा को फॉल नहीं कर सके, जो हुकूमत अपने अदालती निज़ाम को रिव्यू नहीं कर सके, और जो आज ISPR की रिपोर्ट के बाद अपने आप को मशावरती इजलास और अपोजिशन के पीछे छुपने की कोशिश कर रही है, उसको अपने गरिबान में झांकना चाहिए ना। डॉक्टर अफजल साहब बैठे हैं, इंटीरियर मिनिस्ट्री से इनका ताल्लुक है, पार्लिमानी सेक्रेटरी है, डायरेक्ट बराह रास्त है, अभी उनको मिली है ये, क्या क्या ये बता सकते हैं? और इनको बहुत अच्छी तरह पता होगा MNA भी, कि जब से आर्मी पब्लिक स्कूल का वाकया हुआ है उससे पहले 5 साल और अब के 2 साल में डेटा उठा के देते हैं। देखिए, स्टेटिस्टिक्स का एनालिसिस कीजिए कि कितने सुसाइड बम हुए दोबारा, कितना ज़्यादा जो पहला प्रेशर था पहले पिछले 5 साल का और इस 2 साल का, उसके अंदर दहशतगर्दी का ग्राफ कितना नीचे आया, अलकायदा के कितने कारकुन गिरफ्तार हुए, कल अदम तंजीमों की एक्टिविटी कितनी कम हुई है। लेकिन मतुल्ला जान साहब, आप मतलब मजे का खेज बात है, वह हुकूमत क्या करेगी जिसका अपना सूबाई वजीर दाखिला अलल ऐलान कल अदम तंजीमों की सरबराहों के साथ चले, जो कल अदम तंजीमों को अपना एसेट समझे, आप उसे तवक्को रखते हैं कि जब ज़रब अज़ब का रुख पंजाब की तरफ होता तो शोर मचाना शुरू कर देते हैं ये लोग बैठ के। इसका फौजी अदालतों के तौसी से क्या ताल्लुक है? इसलिए कि आपने अपना जुडिशल सिस्टम को रिव्यू नहीं किया, आपने अपना नेक्टा को फॉल नहीं किया, आपने अपनी काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी को रिव्यू नहीं किया, आपने अपने जो एसेट्स जिसको डिक्लेयर करते हैं उनको बचाते बचाते आपने लॉ के अंदर प्रॉब्लम पैदा करने शुरू कर दिया, आपने कभी इम्प्लीमेंटेशन उस पर नहीं होने दिया। तो आपको अल्टरनेट जब पैरेलल जब मिलिट्री ने कहा, मिलिट्री के प्रेशर के ऊपर आपने उसको माना, और अब भी ये जितना चाहे छुपने की कोशिश करें इनको वही करना पड़ेगा जो आज का ट्वीट है, जो आज का ट्वीट है ISPR का, वही गवर्नमेंट करना चाहती है, लेकिन सिर्फ छुपना चाहती है अपोजिशन जमातों के पीछे। तो इनमें इतना दमखम है कि ये लोग कर सकते हैं? अगर ये आप तहरीक इंसाफ के पीछे नून लीग छुपना चाह रही है तो आपका क्या मौकिफ होगा? मैं ज़ाती तौर पे, आप अपना पूरा तीनों बैठे हैं, 4 बंदे बैठे हैं, पूछ लें कि क्या कम नहीं हुआ, क्या पाकिस्तान का अल्टरनेट जुडिशियल सिस्टम नहीं, तो आप चाहेंगे फौजी अदालतों के क्याम में तोसी? आपके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन है? आपका पाकिस्तान का जुडिशियल सिस्टम इस बात का है कि आप एक दहशतगर्द को सजा दे सकते हैं? आपका क्या जो गवाहों का और जो सिस्टम है उसके अंदर आप ला सकते हैं? आप तो कलादम तंजीमों को बर्दाश्त नहीं कर सकते, कहाँ इंटरनेशनल टेररिज्म की आप ऑर्गेनाइजेशन को फेस करेंगे? अच्छा ज़ुल्करनैन साहब, जो ISPR की तरफ से फौजी अदालतों की कारकर्दगी के हवाले से बयान आया उसमें कहा गया कि 161 मुजरमों को सजाए मौत सुनाई गई मगर उसमें से महज 12 को सजाए मौत पर अमल दरामद हुआ,
तो ये किस तरह इसका ताल्लुक है दहशतगर्दी में कमी से क्या ताल्लुक? आप कोरिलेशन लेना उसके केस होने पर, अदालतों के बनने पर और अदालतों के आज तक के तजिए के ऊपर। ये तो आर्मी का अपना तजिया, फौज का अपना तजिया कि उसमें कमी हुई, लेकिन क्रॉस एनालिसिस भी कर लें, एक बड़ा गैर जानबदार भी कर लें, तो आपको जो पिछले सालों का और इन दो सालों के तनासब में फ़र्क नज़र आएगा। और डेफिनेट उसमें मिलिट्री कोर्ट्स की आएगी परफॉर्मेंस, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स ये नहीं है कि पूरी डायनेमिक सारी कंट्रोल कर रहा था मिलिट्री कोर्ट्स, लेकिन मिलिट्री कोर्ट का असर हुआ है, ये खौफ बैठा है दहशतगर्दी के अंदर। ठीक ठीक जी, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हमें ज्वाइन किया है सेनेटर फरतुल्ला बाबर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। फरतुल्ला बाबर साहब, अगर आप हमें सुन रहे हैं, तो आज ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक अहम इजलास था इस्लामाबाद में भी, उस इजलास में क्या फौजी अदालतों का मामला भी ज़ेर बहस आया? आपकी क्या शरायत होंगी फौजी अदालतों की हिमायत के लिए? अभी तो पार्टी के अंदर फौजी अदालतों को एक्सटेंशन देने की बात भी नहीं आई, क्योंकि आज जो स्पीकर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ और उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये मुतालबा किया कि हमें दो साल की कारकर्दगी के बारे में मुकम्मल तफसीलात दी जाएं और उसके बाद फिर ये पार्टी में अंदरूनी तौर पर डिस्कस होगा। लेकिन जहां तक मैं समझता हूं कि ये जो मिलिट्री कोर्ट्स थे, ये जिन मकासद के लिए ये बनाए गए थे, वो उन मकासद के हुसूल में नाकाम हो गई है। मैं दोबारा कहता हूँ, नाकाम हो गई है। एक तो ये था कि इनके जिम्मे ये काम था कि जेट ब्लैक टेररिस्ट के खिलाफ फौजी अदालतें कार्रवाई करेंगी, लेकिन अभी आप देख रहे हैं कि जो 161 लोगों को फांसी की सजा सुनाई गई है उसमें जेट ब्लैक कितने हैं और आम क्रिमिनल कितने हैं, हमें तो ये भी नहीं बताया जाता पब्लिक को कि किन लोगों को फांसी की सजा दी गई है, उनका नाम क्या है और उनके जराइम क्या थे। तो जेट ब्लैक तो दूर की बात है। और दूसरी वजह जो मैं समझता हूं कि ये नाकाम हो गई है, इसमें जो टोटल सीक्रेसी है, और वो टोटल सीक्रेसी इस तरह है कि न तो मुजरिम का नाम, न ये मालूम कि उसके खिलाफ उसके जराइम क्या थे, डिफेंस ने क्या कहा, प्रोसिक्यूशन ने क्या कहा। तो मैं समझता हूं कि फौजी अदालतों को हरगिज हरगिज एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए। ताहम ये मामला पार्टी की क्यादत के सामने आएगा, सेंट्रल एग्जेक्टिव इस पर गौर करेगी और हर मेंबर जो है अपनी राय सामने रखेगा। मेरी राय ये है, ये दलील मैं बाज़ुकात सुनता हूँ कि कुछ लोग कहते हैं कि चूंकि अदालती निज़ाम नाकारा हो गया है, नाकाम हो गया है, इसलिए फौजी अदालतें ज़रूरी हैं। ये बहुत ही ख़तरनाक किस्म की दलील है। अगर यही दलील दी जाए तो फिर आप कहें कि जिंदगी का पाकिस्तान में हर शोबा नाकाम हो गया है और हर शोबा फौज के हवाले कर दिया जाए। फिर आप कहें कि फॉरन ऑफिस नाकाम हो गया है, ब्यूरोक्रेसी नाकाम हो गई है, पुलिस नाकाम हो गई है, अदलिया नाकाम हो गई, फिर सब कुछ आप फौज के हवाले कर दें। फौज अपना काम करे, सिविल अपना काम करे। तो मैं समझता हूं कि हरगिज हरगिज इनको तोसी नहीं देनी चाहिए, अदालती इस्लाहात होनी चाहिए। और लोग इल्जाम लगाते हैं कि जनाब अदालती इस्लाहात नहीं हुई, और ये दुरुस्त है, लेकिन जहां तक सेनेट का ताल्लुक है तो सेनेट के 104 मेंबरान ने अपने आप को कमिटी ऑफ द होल में तब्दील करके स्पीडी एंड इनएक्सपेंसिव जस्टिस के बारे में 10 कवानीन पास करा के कौमी असेंबली को भेज दिए हैं। पार्लियामान अपना काम कर रही है और ये इल्जाम दुरुस्त नहीं होगा कि पार्लियामान जो है वो अदालती निजामे कार को बेहतर बनाने की अपना काम नहीं कर रही। बाबर साहब, एक तो आपने कहा कि मुजरमों के नाम सामने नहीं आते, मगर ये हकीकत है कि जब भी मुजरमों को फांसी की खबर आई तो उनके नाम भी बताए गए और उनके इल्ज़ाम भी जो हैं उनकी तफसील भी जारी की गई। और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में जो है बहुत सारे इन मुकदमात में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से निगरानी भी हुई, नज़रसानी भी हुई और बहुत से इन फौजी अदालतों के फैसलों को मुअत्तल भी किया गया, उन पर अमल दरामद भी रोका गया। बहरहाल ये निगरानी का अमल तो जान, मैं आपको बताऊं कि जो फांसी की सजा की खबर आती रही है वो ट्वीट्स के जरिए आती रही है, और इस पर ये बात कई बार पार्लियामान में उठाई गई है कि ट्वीट्स के जरिए ये खबरें दुरुस्त नहीं है,
तमाम मुजरिमों के नाम, उनके जरायम वो मालूम होने चाहिए। जब तक वो मालूम न हो, हमने तो ये भी कहा था कि एक रापोतियर फौजी अदालतों में बैठना चाहिए, उसका काम ये नहीं होगा कि वो उसकी रिपोर्ट बाहर पब्लिक करेगा, क्योंकि जब एक इंडिपेंडेंट रापोटियर अंदर बैठा होता है तो अदालती कार्रवाई ज्यादा मुनासिब और ज्यादा मुनसिफाना हो जाती है। मगर बाबर साहब आपने कहा तो बहुत कुछ था, मगर आपकी पार्टी ने दो साल पहले जब आपके कुछ लीडरान ने आंसू बहा के फौजी अदालतों के हक में वोट दिया था, तो अब आपको उस वक्त ये दलील खतरनाक नजर नहीं आती थी कि हमारा निजाम नाकाम हो गया? आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि पार्टी ने ये वोट दिया था, मैं भी उन वोट देने वालों में शामिल हूँ, लेकिन अब क्योंकि दो साल हो गए हैं और अब हमारे सामने दो साल की कारकर्दगी मौजूद है, तो हमारी वो मुखालिफत इसकी जो थी वो ज्यादा मुस्तहकम हो गई है। हमारे पास गुज़श्ता दो साल का जो रिकॉर्ड है उसकी बुनियाद पर अब हम ये कह सकते हैं कि हाँ, इनमें तोसी नहीं होनी चाहिए, और पार्लियामान ने ये वाइज कदम उठाया था कि इसके दो साल का सनसेट क्लास था, ताकि ये देख लिया जाए कि इनकी कारकर्दगी कैसे होगी। मगर बाबर साहब, अभी तक आपकी पार्टी ने कोई फैसला नहीं किया इस हवाले से? वो फैसला इसलिए नहीं किया कि अभी ये इशू सामने आया नहीं था, क्योंकि हुकूमत खामोश थी और 7 जनवरी को ये सनसेट क्लास था, इन्होंने खत्म हो जाना था। ये तो यकदम ये बात आ गई बीच में कि शायद इस बात पर गौर हो रहा है, और आज स्पीकर की ये रिश्तेदार इजलास भी बुलाया गया, तो जाहिर है कि जब ये बात अब सामने आएगी तो फिर पार्टी के अंदर ये डिस्कशन होगी। ठीक है बाबर साहब, ये भी तासर है कि आसिफ अली जरदारी साहब सियासत के गुरु हैं, माहिर हैं, जो कराची और सिंध की सूरत हाल है, आसिफ अली जरदारी साहब फौजी अदालतों के मामले पर कोई भी फैसला करने से पहले सिंध की सूरत हाल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए जरूर कोई भावताव करेंगे? देखिए, आसिफ अली जरदारी साहब जो है, जब वो ऐसे कोई फैसले होते हैं तो पार्टी की सेंट्रल एग्जेक्टिव होती है, पार्टी की के साथ मशावरत होती है, मशावरत के बाद ही फैसला होगा, ऐसे यूनिलैटरल फैसले नहीं होते। नहीं, मगर क्या सिंध की सूरत हाल और फौजी अदालतों के क्याम में तोसी का मामला एक दूसरे से जुड़ा नहीं है आपके लिए? मेरा ख्याल नहीं है कि ये ऐसा जुड़ा हुआ है कि सिंध के अंदर हालात कि वो प्रेडिकेट करें फौजी अदालतें। फौजी अदालतों का जारी रहना या न रहना का बुनियादी सवाल जो होगा वो ये होगा कि क्या फौजी अदालतों के क्याम से वो मकासद जिसके लिए ये बने थे वो हासिल हुए या नहीं, नंबर वन। और तीसरा सवाल ये होगा कि क्या फौजी अदालतों के क्याम से मिलिटेंसी में वाकई कमी आई है या नहीं। इन दो सवालों का जवाब तलाश करना पड़ेगा। और लेकिन आपने तो जवाब दे दिया कि ऐसा नहीं हुआ और इसका जवाब नफी में है। जहां तक मेरा जाती ताल्लुक है, मैं अपनी पार्टी के अंदर भी जब ये डिस्कशन होगी मैं यही कहूंगा कि मेरा जवाब नफी में है, और मेरे पास दलाइल भी हैं जो मैं इस वक्त आपके इस मुख्तसर से प्रोग्राम में तफसील से नहीं बता पाऊंगा, बट आई एम कन्विंस्ड कि दे हैव फेल्ड द पर्पसेस एंड द ऑब्जेक्टिव्स फॉर व्हिच दे वर सेट अप। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर फरतुल्ला बाबर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से फौजी अदालतों के क्याम में तोसी पर अपना मौके दे रहे थे। मैं आऊँगा एडवोकेट लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम साहब की तरफ। फरतुल्ला बाबर साहब ने कहा कि जो फौजी अदालतों की जो प्रोसीडिंग है वो बड़ी क्लोज डोर रही है, सीक्रेट रही है, खुफिया रही है, ना मुलजमान का पता, ना इल्ज़ाम का पता, और ना ही वो तकाज़े इंसाफ के पूरे किए जा सकते हैं ऐसी खुफिया कार्रवाई के अंदर। तो आपका क्या तजर्बा रहा, आप तो पेश होते रहे, तो आप समझते हैं कि ये कार्रवाई में इंसाफ के तकाजे पूरे नहीं हो रहे, और क्या सुप्रीम कोर्ट ने जो अपने फैसले में कहा था कि हम इन तमाम फौजी अदालत की कार्रवाई पे जो है एक निगरानी करेंगे, क्या सुप्रीम कोर्ट एक मौसर निगरानी का निज़ाम वजह करने में कामयाब हुई? जहाँ तक मतलब है कि मैं मिल्ट्री कोर्ट्स में हम पेश होते रहे, इन मिल्ट्री कोर्ट में कोई वकील किसी वकील को पेश होने की इजाज़त ही नहीं थी। अच्छा, ये मैं सबको, किसी को भी इजाज़त नहीं थी। ये जो 161 अफराद को सजा मौत हुई, इनमें किसी भी मुकदमे में आर्मी एक्ट और आईन दोनों की वायलेशन की गई। आईन और आर्मी एक्ट कहता है कि आप मर्जी का वकील कर सकते हैं, इट इज़ योर राइट टू हैव अ काउंसल ऑफ योर चॉइस, बट इन सारे मुकदमात में किसी को भी वकील करने की इजाज़त नहीं दी गई। नंबर वन, ये बदतरीन वायलेशन थी ह्यूमन राइट्स की। इसी पे भी हमने इसको अपोज किया कि ये आप गलत कर रहे हैं। पहले कहा गया कि आप इसको आईन के मुताबिक कोर्टें काम करेंगी और आर्मी एक्ट को वायलेट नहीं किया जाएगा,
लेकिन आर्मी एक्ट और आइन दोनों की वायलेशन की गई, किसी एक में भी ये बता दें कि जी फलां में फलां काउंसिल अपीयर हुआ, नंबर वन। तो कौन पेश होता था वो? अपने एक आर्मी अफसर जो थे, जो कोई किसी यूनिट को आप कैप्टन या मेजर जो ला क्वालिफाइड ही नहीं थे, उनको डिफेंडिंग अफसर के तौर पे पेश किया जाता था। जो फौजी अफसरान हैं वही मुलजमान के वकील भी बन जाते हैं। बिल्कुल। और फिर दूसरे फौजी अफसरान जो हैं वो इस्तगासा बन जाते। जस्टिस जमाली साहब ने, ऑनरेबल जमाली साहब ने कोर्ट में कहा कि भाई ये वाकयात तो आर्मी के किसी कानवाई के ऊपर अगर हादसा हुआ है तो वो आर्मी के लोग ही गवाह होंगे। तो हमारा उनसे सवाल ये था कि सर गवाह तो आर्मी के लोग होंगे, कोर्ट भी आर्मी की है, अरेस्ट भी आर्मी ने किया है, इन्वेस्टिगेशन भी उन्होंने किया है, तो इसमें एक ही सिविलियन है जो काउंसिल है उनका, वो तो होना चाहिए था, किसी एक में भी काउंसिल नहीं हुआ। अच्छा, तो और किस किस्म की शिकायत आई जब वो अपील में आए लोग सुप्रीम कोर्ट में? मैं अर्ज करता हूं, तो क्या रद्द अमल रहा, रिस्पांस क्या रहा सुप्रीम कोर्ट का? सुप्रीम कोर्ट की शिकायत की नौयत क्या थी? दूसरी बात थी कि आर्मी एक्ट ये कहता है कि ट्रायल के बाद ट्रायल प्रोसीडिंग उसको दी जाएगी, कि मुकदमे की ये मिसाल आपकी, आप किसी भी जगह जाके पूरी कागजात जो कार्रवाई, किसी एक को भी कागजात नहीं दिए गए। दो चंद ऐसे केसेस थे जिसमें लाहौर हाई कोर्ट पिंडी बेंच ने बाकायदा आर्डर दिया कि इनको कागजात दिए जाएं, वो भी नहीं दिए गए, उस पर हमने कंटेम्प फाइल की, वो कंटेम्प अभी भी पेंडिंग है। सेक्रेटरी दिफा के खिलाफ किस हाई कोर्ट ने कहा जी आप परमिसेबल डॉक्यूमेंट्स इनको दें जो किताब में दिए हुए हैं, ये किस तरह जाकर अपील दायर करेंगे, वो नहीं दिए गए। और जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है वो हमारे लिए इंतहाई मायूस कन है वो जजमेंट, और वो किसी उस जजमेंट में एक ही फिक्रा अहम है कि नॉट फिट फॉर रिपोर्टेड, ये उसके अंदर लिखा हुआ है। तो जिस जजमेंट को फॉर रिपोर्टिंग ना जी नॉट फॉर रिपोर्टिंग, ये फिट का लफ्ज तो मिलिट्री में यूज करती है, चले नॉट फॉर रिपोर्टिंग, तो नॉट फॉर रिपोर्टिंग से हम एग्री करते हैं कि वो एक ही जुमला दुरुस्त है, बाकी वो जजमेंट इज मायूसकुन जजमेंट है। कि सुप्रीम कोर्ट ने उसमें ये भी लिखा है कि किसी भी स्टेज पर इन्होंने प्रोसीडिंग मांगी नहीं है, हालांकि देखा जाए तो ये फिक्र ही दुरुस्त नहीं है, क्योंकि उसके अंदर तो हाई कोर्ट के जजेस के ऑर्डर मौजूद थे उसके अंदर कि इनको प्रोसीडिंग दी जाए, प्रोसीडिंग नहीं दी गई। आप जब काउंसिल ही वहाँ पर अपीयर नहीं हो सकता तो कैसे, उस पर बड़ी ज़बरदस्त जजमेंट है इंडियन हाई सुप्रीम कोर्ट की कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट में केस आया कोर्ट मार्शल का, जिसमें जब उनके यहाँ भी खराबी थी ये, उन्होंने कहा जी हमने काउंसिल अपना अफसर भेज दिया था, एक कैप्टन मुहैया किया था, तो उन्होंने लिखा ब्लाइंड वॉज लेड बाई ए ब्लाइंड, कि यार वो भी एक बंदा जो बेचारा मुलजम है वो तो अच्छा इसमें देखें ना, ये मुलजमान ज़्यादातर उर्दू स्पीकिंग भी नहीं है, ये पश्तो बोलने वाले ज़्यादातर लोग थे और अंग्रेज़ी तो पढ़ ही नहीं सकते थे, इनके बयानात अंग्रेज़ी में किसने लिखे, इनको किसने तर्जमा वहाँ सुनाया, इनकी जो कन्फेशन है वो भी अंग्रेज़ी में थी, वो प्रोसीडिंग हमें बाद में सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्लोज डोर दिखाई दी। अफसरान जो मुकर्रर किए जाते हैं मुलजमान के दफा के लिए, क्या उनको आज़ादी नहीं होती कि उनका मुकम्मल दफा करें? देखें जी वो तो सिस्टम के तहत एक आदमी के बारे में जब आर्मी चीफ, आप जो डिफेंडिंग अफसर रहे होंगे, क्या आप नहीं, आर्मी का जो लॉ ब्रांच का अफसर है वो डिफेंडिंग अफसर हो ही नहीं सकता। मैं प्रोसिक्यूटर था, एक प्रोसिक्यूटर जनरल आर्मी का भी मैं रहा हूं। आपका क्या एक्सपीरियंस है जो फौजी अफसरान डिफेंडिंग अफसर मुकर्रर किए जाते हैं मुल्ज़िमान के दिफा के लिए, वो खुलकर दिफा करते हैं या वो कागजी कार्रवाई? वो कन्वीनिंग अथॉरिटी, आप देखें ना इस सिस्टम में जस्टिस का जस्टिस तो हो ही नहीं सकता। जब आर्मी चीफ ने ये अनाउंस कर दिया कि जेट ब्लैक केसेस भेजे जाएंगे, तो कौन अफसर है जो जरूरत करेगा कि जी जेट ब्लैक है ही नहीं है? मगर ये हकीकत नहीं कि सुप्रीम कोर्ट और हमारी हायर कोर्ट्स ने निगरानी रखी और इसीलिए 161 सजाए मौत की सजाओं में से सिर्फ 12 पर फांसी पर अमल दरामद हुआ। ये 12 वो थे जो हाई कोर्ट तक नहीं पहुंच सके, ये पहुंचे नहीं अदालतों में ये 12। अच्छा? लोग जी हाँ जी, आप बताएं इनमें से 12 में से एक बंदा भी सुप्रीम कोर्ट नहीं, बाकी को तो अदालत ने रोक दिया ना? नहीं, अदालत ने उनकी अपीलें मुस्तरद कर दी, वो तो अलहदा बात है कि वो दोबारा लोग रिव्यू में चले गए, इस वजह से मुदाखलत करती रही। हाँ मुदाखलत की, लेकिन वो मुदाखलत को आप ये नहीं कह सकते थी कंप्लीट जस्टिस हैज नॉट बीन प्रोवाइडेड। चले कंप्लीट तोसी के हवाले से आज दो मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं, एक तरफ पार्लिमानी रहनुमाओं का जो इजलास हुआ उसके बाद खबर यह है कि अपोजिशन जमातों ने फौजी अदालतों के क्याम में तोसी के हवाले से अपने कुछ तहफात का इजहार किया, कुछ सवालात उठाए हैं। और दूसरी तरफ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद जो बयान आया है उसके मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि फौजी अदालतों के क़याम के बाद दहशतगर्दी के वाकयात में कमी आई है। इसी के ऊपर हम बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अफसल खान ढानला साहब जो पार्लिमानी सेक्रेटरी भी हैं वफाकी वजारत दाखिला के, रुकन कौमी असम्बली हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक है। ढानला साहब, अगर फौजी अदालतों ने अब मज़ीद 2 साल काम करना है तो फिर तो मेरे ख्याल में कानून नाफज करने वाले इदारों में तो पहले ही आपने कराची रेंजर्स के हवाले किया है, बलूचिस्तान एफसी के हवाले किया है, अदालतें भी अब अगर फौज के हवाले आप कर रहे हैं तो फिर वजारत दाखिला कब जो है किसी कर्नल या मेजर के हवाले की जा रही है?
उसमें ये पहले जैसे मैंने अर्ज़ किया जी कि ये वजारत दाखिला ने नहीं किया था, पूरी कौम ने किया था, ये जो फौजी अदालतों का फैसला है। नहीं, हम असूल की बात मखसूस, कर रहे हैं ना। मैं वैसे कह रहा हूँ मखसूस हालात में, और उसके बाद हालात हुकूमत ने काम किया है या तमाम इदारों ने काम किया है तो टेररिज्म के जो एक स्पीड थी वो कम हुई है और बतदरीज उसमें कमी आई है। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया है, एक्शन होता गया, तो उसमें बतदरीज कमी आई है। जिसके नहीं, इसने हुकूमत ने क्या किया, ये तो आप कह रहे हैं फौजी अदालतों की वजह से। फौज सिर्फ फौजी तमाम इदारों को क्रेडिट जाता है उसमें। अच्छा। आपकी फौज की जो ज़र्ब अज़ब है उसको भी जाता है, फौजी अदालतों को भी जाता है, हमारी जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, हमारी जो पुलिस है उसमें जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट कैम हुए हैं पुलिस के, उन्होंने भी काफ़ी काम किया है। आप सिर्फ एक इदारे को उसका क्रेडिट नहीं दे सकते, सब ने जब मिल के काम किया है तो उसके रिजल्ट आए हैं। आप ये ना कहें कि भाई उस पर कोई काम नहीं हुआ, जैसे मेरे भाई ने कहा कि जी कोई काम नहीं हुआ। इसमें लोग कहते हैं जी कोई जी इजलास ही नहीं हुआ, जबकि आज ही वज़ीर दाखिला का आपने सुना होगा कि इन 3 सालों में 144 इजलास हुए हैं जिनको उन्होंने यानी कि प्रिजाइड किया है, और उनकी उसमें वो तकरीबन पर मंथ इजलासों का अदालती निज़ाम पे क्या फ़र्क पड़ा सर? अदालती निज़ाम के लिए तो नहीं थे ये, तो तमाम चीज़ों को कंट्रोल करते हैं। अगर आप लोग अदालती निज़ाम 2 साल में बेहतर नहीं बना सके, और आज भी अदालती निज़ाम के लिए कानून साजी चाहिए, उसमें जैसे फरतुल्ला बाबर ने कहा अगर कानून साजी हो रही है जिसमें के मकसद इन प्रोसेस है जो भी कानून साजी क्या है, मुझे ये बताए ना कि आप जजों को तहफ्फुज़ तक देने के लिए कानून साजी उस वक्त जजों को तहफ्फुज़ आप नहीं दे पा रहे। उस वक्त वाकई जब हमारी हुकूमत आई है उस वक्त यही हालात थे कि जजों को तहफ्फुज़ नहीं दिया जा रहा था, कि जजों ने बहुत से जजों ने आपकी पुलिस बहुत से जजों ने देखें आपकी पुलिस बहुत से जजों ने इकट्ठी कर सकती। आज की बात नहीं है ये, हमारे आने से पहले की, हमारे आने से पहले की बात। उस वक्त बहुत से जजेज ऐसे थे जिन्होंने इस किस्म के केसेस लेने से इनकार कर दिया था कि हम सुनने से माजरत करते हैं, या फैसले देने से माजरत हो गई थी, या गवाह पेश नहीं होते। अच्छा। थे काफ़ी वाकई ऐसे रिपोर्ट हुए थे, फिर ऐसा ऐसा उसमें बेहतरी आई है, उसमें तो जो बेहतरी आई है उन्हें दिया जाए उसको। अब तो उन्होंने इसलिए इनकार किया कि आप उन्हें तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम हुए। हमसे पहली वाली हुकूमतें जब से 3 साल आपको हो गए, अब हम आए तो हम बेहतर हैं। अब सर क्या बेहतर है, क्या बेहतर है 2 साल में, क्या बेहतर हुआ? फिर आप कह रहे हैं फौजी अदालतें बहुत कुछ, क्या बेहतर हुआ है इस वक्त? उस फिर फौजी अदालतें बनाएंगे, आप चाह रहे हैं बनने। टेररिस्ट तंजीमें थी उस वक्त, वो इतनी स्ट्रांग थी कि आपकी पुलिस उनका मुकाबला, इस वक्त पुलिस कर रही है मुकाबला उनका। इस वक्त फौजी अदालतों की जरूरत नहीं है, कमर तोड़ दी है फौजी अदालतों की जरूरत नहीं है। ये डिबेटेबल है और बैठ के सोचने वाली बात है कि क्या इस वक्त अभी ज़रूरत है मजीद या नहीं। वो पार्लियामेंट में जब आएगी चीज़ उस पर बहस होगी, उसमें देखा जाएगा कि क्या अभी भी इनकी ज़रूरत है या नहीं। लेकिन उनकी जो अफादियत थी, जो भी थी, उसमें भी फौजी अदालतों का भी कंट्रीब्यूशन है, वहाँ फ़ौज का भी कंट्रीब्यूशन है, वहाँ पुलिस का भी है, वहाँ जितने इदारे ने मिल के काम किया टेररिज्म के खिलाफ उन सब का है, और इसीलिए टेररिज्म कम हुआ है। और इस वक्त आप जो टेररिस्ट तंजीमें हैं, इस वक्त उनकी कमर टूट चुकी है, उनके जो हाइड आउट्स थे वो ख़त्म हो चुके हैं, वो जहाँ बैठ के मनसूबा साजियाँ करते थे अब ऐसी कोई जगह नहीं, आप नहीं कह सकते कि जहाँ आप जा नहीं सकते। लेकिन सर इसमें एक चीज़ और भी बढ़िया है, पुलिस नहीं जा सकती। हमें जुडिशरी को, जुडिशरी ने ही 8,000 लोगों को डेथ पेनल्टीज दी सर इससे पहले, और सस्पेंड रही फांसी, और सस्पेंड रही जरदारी साहब के दौर में, और नहीं नहीं जरदारी साहब नहीं, ये भुट्टो साहब, ये अपना परवेज मुशर्रफ साहब को क्रेडिट जाता है कि 8,000 लोगों को डेथ पेनल्टीज हुई, जिसमें कुछ लोग टेररिस्ट कराची के थे, उनकी वजह से पूरे मुल्क में सजा मौत पर अमल दरामद रोक दिया गया। फिर NRO की वजह से 8,500 टेररिस्टों को रिहा किया गया जो कि कंडेम प्रिजनर थे, जिनको सजाएं हो चुकी थी। जब ये हालात, अब जब 8,500 मुजरम छोड़ दिए गए, तो जाहिर है वो एक इफेक्ट उस पर पड़ा मुल्क के अंदर, एक दहशतगर्दी की वबा की सूरत में फैली। फिर जब पाबंदी हटी फिर सजाए मौतें मिलना शुरू हो गई। तो इससे ये कह देना कि वो जुडिशरी काम नहीं कर रही थी, वो तो बिल्कुल ही गलत बात है। जुडिशरी अगर वो ये लोगों 8,000 लोगों को अगर सजा मौत हो जाती, या 8,500 जो कन्विक्ट थे NRO के तहत रिहा न किए जाते, तो हालात बिल्कुल बेहतर रहते। ये तो एक उन मुशर्रफ साहब ने, यहाँ जहानी साहब ने किया, और उसके बाद हालात ख़राब होते गए। उसका इलाज हमने फौजी अदालतों से ढूंढा कि वो है, लेकिन दैट शुड बी एंड टू इट नाउ। ठीक, अब हम एक नॉर्मल प्रोसेस में जाना चाहिए और सिस्टम को काम करने देना चाहिए। सैयद ज़ुल्करनैन शाह, आपकी तहरीक इंसाफ क्या समझती है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या जो दूसरी अपोजिशन जमातें हैं उनको सियासी बुनियादों पर फौजी अदालतों के क्याम में तोसी का
फैसला करना चाहिए या उसके लिए कोई असूल भी होने चाहिए? असूल का तो खैर क्या कहना, अगर आसिफ साहब को यकीन हो गया, जरदारी साहब को, कि मिलिट्री कोर्ट्स का असर नहीं पड़ेगा लियारी गैंग के हवाले से, तो हमारे मुअज्जिज़ीन जितना भी रोते रहें वो फैसला हो जाएगा मिलिट्री कोर्ट के हक़ में। अगर नून लीग को, खैर अब तो अगर की गुंजाइश ही नहीं है ट्वीट के बाद, वैसे भी उसको यकीन हो जाए कि मिलिट्री कोर्ट जनूबी पंजाब के अंदर उस दहशतगर्दी के नेटवर्क के ऊपर हाथ नहीं डालेगी जिनसे उनके एसेट कमज़ोर होते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अब आ जाते थोड़ा सा पिछले दो साल में क्या हुआ, मैं उसी तरफ बतौर कौम देखी, देख एक नेशनल एक्शन प्लान बना था आपका, उसका एक हिस्सा था कि हम मदारस की रिफॉर्म करेंगे। आपकी तमाम रिपोर्ट्स देखिए, आप 500 टेररिज्म के वाकयात को लें, टेररिस्ट को जो मर चुके हैं या कैप्चर्ड हुए, कभी आपने ये सोचा कि वो 500 टेररिस्ट का एक ख़ास स्कूल ऑफ थाट से क्यों ताल्लुक़ बनता है? उस ख़ास स्कूल ऑफ थाट को ख़ास जगह से फंडिंग क्यों होती है? उस ख़ास जगह से फंडिंग होने की हम इंटरवेंशन क्यों नहीं कर सकते हैं? वो कौन से ममालिक हैं जो इन ख़ास लोगों के सपोर्ट करते हैं? नेशनल एक्शन प्लान में हमने कहा कि हम मदारिस का रिफॉर्म्स करेंगे, हमने 5 वफाकुल उलमा के जो मदारिस का बोर्ड उनको बुलाया, आज तक चौधरी निसार साहब उन 5 बोर्डों से ये नहीं मनवा सके कि हम आपका ऑडिट कर सकते हैं। वो 5ों बोर्ड के उलमा इस बात पे चौधरी निसार साहब उनके इत्तफाक नहीं करवा सके कि हमें आपके सिलेबस को चेंज करना है। आपका टेररिज्म का ग्रोथ कहाँ से हो रहा है? आप, मैं दोबारा कह रहा हूँ, पूरा इंटरनेशनल डेटा एनालिसिस कर लीजिए, आप 5000 नाइजेरिया से लेकर यूरोप तक जितना फैला हुआ है, अलकायदा से लेकर ISIS तक जितना नेटवर्क फैला हुआ है, आपको क्यों उस बात पे हम करते हुए डरते हैं कि वो एक ख़ास स्कूल ऑफ थाट है, तमाम मुस्लिम वर्ल्ड नहीं है? हमने आज तक यूरोप को या वेस्ट को क्यों मौका दिया हुआ है जब वो पूरे इस्लाम को करता है? मुझे ये बताए ना, तहरीक इंसाफ को आपके ख्याल में किस बुनियाद पर फौजी अदालतों के हवाले से कोई फैसला करना, कोई आपके पास अल्टरनेट है कि तहरीक इंसाफ उसको डिफेंड करे? आपके पास अल्टरनेट है कि आप अपने जुडिशियल सिस्टम के तहत इस अफरीद को निजात? आपने तो पूरी दहशतगर्दी का बेड़ा ज़रबे अज़ब के ऊपर डाल दिया और आपकी सिविलियन सारे पीछे, आपका नेक्टा फॉल नहीं हो सका, आपका एक इंटेलिजेंस एंड इन्वेस्टिगेशन इदारा काम नहीं कर पा रहा, आपने सारा का सारा फौज को उठा के दिया। हमें आर्मी चीफ की तरफ से जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की तरफ बाद जो बयान आया है उसमें उन्होंने ये बात कही है कि तमाम कौमी सलामती के हवाले से तमाम इदारों की हिमायत जारी रखेंगे और उन्होंने यकीन दहानी कराई, और यकीन तौर पे नेक्टा की तरफ भी उनका इशारा होगा कि वो नेक्टा को भी फाल और नेक्टा को फाल सर डॉक्टर साहब की पार्टी ने करना है, डॉक्टर साहब की हुकूमत ने करना है, आर्मी ने नहीं करना। आप फंड रिलीज नहीं करेंगे तो नेक्टा कहाँ से फाल होगी? जी डॉक्टर साहब, फंड रिलीज हुए हैं जी, कितने पूछ ले, कितने फंड, कितना एलोकेट हुआ था, कितना एलोकेट हुआ था, कितना फंड दिया? हमारी हुकूमत हर तरह से जितने भी ये नेशनल एक्शन प्लान है, जितना उस पर जो वफाकी हुकूमत के ज़िम्मे काम था वो कर रही है, और बहुत सी चीज़ों में जी लाउड स्पीकर बंद हुआ, ये हमारी है कि सर बहुत सी चीज़ें, और मतलब आपकी फंडिंग बंद हुई है, इनकी तंजीमों पर पाबंदी, डॉक्टर कौन सी फंडिंग किसने बंद हुई सर? बंद ना होती तो आपकी अभी तक, अच्छा कहाँ से आ रही थी, बंद हुई है? जहाँ से भी आ रही थी, मगर आप खुद कह रहे हैं ना, जहाँ से भी आ रही थी, आपने कहा नहीं बंद हुई, हर जगह हुई है। आपकी जो मकसद है तंजीमों की कमर तोड़ के रख दी गई है, तो ऐसे तो नहीं टूट गई कि एकदम से फंडिंग बहुत हालात बेहतर हुए, कमर वाकई टूट गई है अभी भी। अब ये नहीं कह रहे 100% हालात बेहतर हो गए हैं और बिल्कुल ऑल इज वेल नाउ, ये हम नहीं कहते, लेकिन बहुत सा काम किया हमारी वफाकी हुकूमत ने और उसके उसकी वजह से, और इंशाल्लाह दो साल के दौरान भी जब फौजी अदालतों के क्याम में तोसी हो जाएगी, फिर भी आप इतना काम करेंगे कि फिर दो साल बाद आप कहेंगे अभी भी फौजी अदालतों की अंदर जरूरत ना पड़े? अल्लाह करे, आपको ये यकीन नहीं है, आप अल्लाह से दुआ मांगेंगे, इंसान कोशिश करता है और अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, मुसलमान अल्लाह ताला की नुसरत उसमें शामिल हो तो उसमें अल्लाह ताला फतह देता है। चले हम दुआ करते हैं, मर्जी के बगैर हुकूमत को दबा के काम कर रही है, सो नहीं रही, वज़ारत दाखला भी अपना काम चले। अच्छा कि आपने बता दिया कि हुकूमत सो नहीं रही और काम कर रही है, हम अल्लाह ताला से दुआ तो करते हैं मगर हुकूमत को दवा भी करनी चाहिए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर अफसल खान धानला साहब, एडवोकेट लेफ्टिनेंट कर्नल रिटायर्ड इनामुर रहीम और सैयद जुल्कर नैन शाह हमारे साथ, सेनेटर फरतुल्ला बाबर भी शामिल थे, तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया।
ये दो साल जितनी तेज़ी से गुजरे हैं अगले दो साल भी बहुत तेज़ी से गुजर जाएंगे, मगर तब तक इलेक्शन हो चुके होंगे और कौन सी हुकूमत होगी, किसकी हुकूमत होगी, देखना यह है कि वो किस पे इल्ज़ाम लगाएंगे कि इन दो सालों में किसने वो काम नहीं किया जो करना चाहिए था, और इसलिए शायद ये फौजी अदालतें 6 साल तक कुल जो है उनको